not enough for you, sir, but I will thank you for everything. Yes, you are an inspiration for me. Thank you, sir. Thank you so much for everything. Hello guys, as we all know that we are facing some problems due to COVID-19 and our study is also affected. Being a student of CA Inter of ICM, I am noticing that the students of other institutes are not getting their classes properly. I just want to thank Gautam sir for his efforts and initiative. He is providing us regular online classes and conducting our test so that our syllabus should be completed on time. It is the biggest motivation for students also that if our teachers are putting these much efforts on us, then it's our duty to give them the desired results. I am thankful to all the faculty members because of their efforts, and I am proud to be the part of ICM family. Hi everyone, this is me, Anshu Kaushal from Amritsar. I am doing my CA intern from ICM Ranika Bagh, Amritsar. Our institute is very supportive and we have live session, one-to-one discussion, and our institute is providing us so much attention during this pandemic situation, and our queries are get resolved easily. I am very thankful to Godberry sir and my ICM family. Thank you so much. My name is Mandeep Kaur and I am a CA student. I am pursuing my CA intermediate course from ICM Amritsar under the supervision of Gautam Berry. Gautam sir is a very good teacher of mine I have ever seen in my life. He is a pre-planned sort of person. He always make a pre-planned schedule what to execute in the future or regarding the classes. He always sticks to his plan. He takes our regular test, modules, give us book references and a lot of stuff. So I feel very blessed to have a teacher like him. And last but not the least, I am referring my NRO number so that you can get it as a reference about my CA Foundation results, which is NRO 048754. I hope this will help out you as an opinion of mine too. And thank you. Hello everyone, I am Harjosh from village Bhurjraike in district Tantan. I think all CA students are worried about their studies due to this lockdown period. But no need to worry, we have ICM providing best online live classes during this period. I am feeling like sitting in classroom because I can clear my doubts immediately on the spot. I am very much thankful to Gautam Berry sir for providing us with such best facility. Thank you very much, sir. Hello everyone, myself Disha and आज मैं अपना experience share करना चाहती हूँ आपके साथ. मैंने अपनी foundation Gautam sir से किया, enter कर रही हूँ. So मैं आपको भी recommend करना चाहती हूँ कि आप भी उनसे classes लें और आपको पता चले. A very very good evening to all of you guys. Very very good evening, bacha. Chaliye bhai, we are moving towards the next chapter. Aapko yaad hoga bacha, ab tak jo hum topics revise kar chuke hain, consignment, NPO, final accounts, BRS. Char topics hum revise kar chuke hain. ये रिवीजन में हमारा चैप्टर 5 है. दिस इज कॉल्ड एज रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स. नाउ ये चैप्टर हमारा थोड़ा सा प्लस वन बेस्ड है. इसके लिए हमें जर्नल अच्छे से आना चाहिए, ये बात याद रखिएगा. विच शुड नो जर्नल जो है हमारा वो स्ट्रांग होना चाहिए इस चैप्टर के लिए, राइट? ओके. अगर हम बात करें रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स की, सो पहले बच्चा आपको जो डिस्कस करना है दैट इज टाइप ऑफ एरर्स. मेन एस्पेक्ट जो आप डिस्कस करेंगे कि एरर्स कितने टाइप के होते हैं. देखो, मैं आपको सिंपल सा फंडा बता देता हूं. एरर्स बेसिकली चार तरह के होते हैं जो आपने फॉलो करने होते हैं. एक होता है एरर्स ऑफ प्रिंसिपल,
अब ये क्या होते हैं? जब आप कोई रॉन्ग अकाउंटिंग प्रिंसिपल फॉलो करते हो, दैट इज कॉल्ड एज एरर ऑफ प्रिंसिपल। तो सारे बच्चे बड़ा अच्छी तरह समझ लेना कि जब हम कोई रॉन्ग अकाउंटिंग प्रिंसिपल फॉलो कर रहे हैं वो है एरर ऑफ प्रिंसिपल, ठीक है। देन वी हैव एरर्स ऑफ ओमिशन। व्हाट इज एरर्स ऑफ ओमिशन? सी, ओमिशन का मतलब होता है कोई चीज को रिकॉर्ड नहीं करना या आप उसको भूल गए। सो इसके अंदर दो पार्ट्स होते हैं, रिमेंबर दिस। एक होता है कंप्लीट ओमिशन, जब सपोज कर लो आप पूरी की पूरी एंट्री भूल जाते हो रिकॉर्ड करना, सिंपल सा फंडा बटा याद रखें, ये होता है गलतियां। एक होता है पार्शियल ओमिशन। सो मेरे दोस्त, छोटी छोटी बातें दिमाग में रखिएगा, जब आप अकाउंट्स बनाते वक्त गलतियां करते हो, मिस्टेक्स करते हो, उसे हम एरर्स कहते हैं, कंप्लीट ओमिशन, पार्शियल ओमिशन। देन वी हैव एरर्स ऑफ कमीशन। नाउ व्हाट इज एरर्स ऑफ कमीशन? दोस्त बहुत सिंपल सी बात है, मैं आप लोगों को एक छोटा सा फंडा बताता हूं, व्हाट इज एरर्स ऑफ कमीशन। सी, इसके बहुत सारे एस्पेक्ट्स होते हैं। सपोज कर लो आपने रॉन्ग अमाउंट लिख दिया, मतलब 100 के बदले 1000 लिख दिया, आपने रॉन्ग साइड पे एंट्री कर दी, ठीक है, या आपने रॉन्ग अकाउंट में एंट्री कर दी, मतलब आपने सपोज कर लो राम के बदले मोहन के अकाउंट में एंट्री कर दी। तो जो ऐसी एंट्रीज होती हैं जिसे कहा जाता है एरर्स ऑफ कमीशन। देन माय डियर फ्रेंड्स, वी हैव कंपनसेटिंग एरर्स। बच्चा याद रखना, कंपनसेटिंग एरर्स वो होते हैं जो कभी भी ट्रायल बैलेंस कैच नहीं कर पाता, ये ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट नहीं करते। रीजन, कंपनसेटिंग एरर्स वो होते हैं जो मिस्टेक को कंपनसेट कर जाते हैं। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं छोटा सा कि कंपनसेटिंग एरर्स क्या होते हैं। छोटा सा एग्जांपल, सपोज कर लो आप ट्रायल बैलेंस बना रहे हो और आपने सपोज कर लो परचेजेस करेक्ट अमाउंट 1000 डेबिट साइड पे लिखना था, सेल्स करेक्ट अमाउंट 3000 लिखना था। दिस वॉज द करेक्ट एंट्री विच यू आर सपोज टू डू, जो आपने करी नहीं। आपने क्या करा मेरे भाई, आपने परचेस नील कर दी और सेल्स को आपने 2000 लिख दिया। अब अगर आप देखते हो, द नेट इफेक्ट ऑफ द रॉन्ग एंट्री इज द सेम एज द करेक्ट एंट्री। तो जो आपको सही एंट्री करनी थी उसका नेट इफेक्ट भी 2000 आना था, और जो आपने रॉन्ग एंट्री करी उसका नेट इफेक्ट भी 2000 आ रहा है। दैट मींस दिस एरर इज एक्चुअली कंपनसेटेड, और ये एरर जो है ट्रायल बैलेंस डिटेक्ट नहीं कर पाता, इसलिए इसे कहा जाता है कंपनसेटिंग एरर्स। ये एरर मेरे बच्चा ट्रायल बैलेंस कभी भी फाइंड आउट नहीं कर पाएगा, इसीलिए ऐसी गलतियों को कहा जाता है कंपनसेटिंग एरर्स, राइट। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, मैं सीधा मुद्दे पे आता हूं। देखो, हम लोग अभी सिंपल सा मेरे बच्चा फंडा है रिवीजन क्लासेस का। रिवीजन क्लासेस में हम वो चीज करें जो एग्जाम में आने वाली है। अब मुद्दा क्या है मेरे बच्चा रिवीजन क्लासेस का, कि आपको जो प्रैक्टिकल्स होते हैं रेक्टिफिकेशन के, वो कौन से एग्जाम में आ सकते हैं? समझो, रेक्टिफिकेशन के तीन तरह के सम होते हैं जो एग्जाम में आ सकते हैं, और हमने आज इन्हीं तीन तरह के क्वेश्चंस पे फोकस करना है, ठीक है। इसके पहले मैं आगे चलूं, आई होप सारे मेरे प्यारे बच्चों ने आज टेस्ट दिया होगा, ठीक है। और कुछ बच्चे बेटा मुझे बार बार मैसेज करके पूछते हैं, सर टेस्ट का टाइम? मेरे भाई, मैंने एक ही बार बता दिया, टेस्ट का टाइम 2 बजे। मैं हर एक बच्चे को ग्रुप में मैसेज डाल रहा हूं, टेस्ट का टाइम 2 बजे का, राइट। सो बच्चे बेटा, आपको पता होना चाहिए कि टेस्ट का टाइम आपका 2 o'clock का है। एंड मोर ओवर, इसमें एक बात और याद रखिएगा कि कुछ प्यारे भाई बहन जो हैं, वो लाइक वहां पर अभी तक उनको ये नहीं पता लग रहा कि हमने टेस्ट जो है
वो रेगुलर बेस पे देना है मेरे दोस्त, याद रखिएगा, टेस्ट रेगुलर बेस पे देना है। अगर टेस्ट नहीं दोगे तो तुम नुकसान करोगे। आई एम नोटिसिंग कुछ बच्चे अभी भी टेस्ट रेगुलरली नहीं दे रहे हैं। मेरे भाई याद रखिएगा, अगर आप लोगों ने टेस्ट मिस करा, दैट इज योर फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स फेलियर। ये बात समझ लेना, अगर तुमने टेस्ट मिस कर दिया दोस्त, तो तुम्हारा पहला फेलियर का स्टेप शुरू हो गया। टेस्ट नहीं मिस करना, ठीक है? सो ये बात याद रखना बच्चा। सो आई होप सारे बच्चों ने टेस्ट दिया था, अच्छे से सबने टेस्ट दिया, ठीक है? मैं आप लोगों को, 10th को हमारा फुल सिलेबस मैथ्स का टेस्ट है, और आपको बता दूं जो 10th को टेस्ट है, आपको मैं बता देता हूं बच्चा, आप लोगों को सिंपल सा फंडा याद रखिएगा, मैथ्स के फुल सिलेबस टेस्ट इस बार धासु आने वाला है, तैयार रहिएगा, ठीक है? और मैं आपको सारे बच्चों को पहले से हिंट दे रहा हूं, मैं 100 से ऊपर क्वेश्चंस डालूंगा, मैं 100 से ज्यादा क्वेश्चंस डालूंगा मैथ्स के फुल सिलेबस टेस्ट में, आपकी अच्छी प्रैक्टिस के लिए। एग्जाम में 100 ही आने, बट मैं 100 प्लस क्वेश्चंस डालूंगा, और आपको टाइम भी थोड़ा ज्यादा दूंगा, चिंता मत करिएगा। मैं चाहता हूं कि आप वहां पर उसको और अच्छे से प्रैक्टिस करें। मोर ओवर, आई विल बी ऑल्सो कीपिंग अ डिस्कशन क्लास, ठीक है? आई विल बी ऑल्सो कीपिंग अ डिस्कशन क्लास ऑन 9th October, डेट नोट कर लेना, ऑन 9th October फॉर द प्रीवियस टू टेस्ट विच आई हैव टेकन, सो दैट यू कैन कम टू नो अबाउट योर आंसर्स। सो माई डियर फ्रेंड्स, डेट नोट कर लेना बच्चा, मैं टाइम आपको बता दूंगा, मैसेज कर दूंगा, 9th October को जो हमारे पिछले दो टेस्ट हुए हैं, एक मैथ्स का, एक स्टैट्स और रीजनिंग का, इसकी डिस्कशन क्लास हमारी 9th October को है, ठीक है? सो बेटा डेट अपनी अपनी नोट कर लीजिएगा। एंड BCR के लिए सर हम लोगों ने सिर्फ 30 मिनट मिले मेरे भाई, BCR का टेस्ट जो है आप चिंता मत करिएगा, अभी आपके लॉ के साथ भी मैंने BCR लेना है, और BCR के लिए पर्पसली अगर आप बोल रहे हो 30 मिनट मिले, तो मेरे भाई आपको आदत डालनी चाहिए कि उस 30 मिनट्स में BCR का टेस्ट हम कंप्लीट करें, जरूरी है बच्चा, ठीक है? क्योंकि BCR लिखने की आदत पड़ेगी फास्ट, ओके? सो यस बेटा, उसी को हम लोग कहते हैं प्रैक्टिस करना। चलिए मेरे दोस्तों, हम आते हैं वापस पढ़ाई पे बिना टाइम वेस्ट करे। सबसे पहले मैं आपसे बात कर रहा था, प्रैक्टिकल्स की बात कर रहे थे। 3 हिस्सों में इसको डिवाइड किया जाता है। नंबर 1, एक आपके पास टाइप 1 का क्वेश्चन आएगा, जिसको कहते हैं सिंपल रेक्टिफिकेशन, यूजिंग सस्पेंस अकाउंट। एक आपने क्वेश्चन करना है सिंपल रेक्टिफिकेशन यूजिंग सस्पेंस अकाउंट, ठीक है? ये आप लोगों ने, हो सकता है बहुत सारे बच्चों ने 11th क्लास में करा हो। टाइप 2, दिस इज समथिंग न्यू फॉर अस माय डियर फ्रेंड्स, समथिंग न्यू फॉर अस। टाइप 2 क्या है? दिस इज इफेक्ट ऑफ रेक्टिफिकेशन ऑन प्रॉफिट्स। एक ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। और टाइप 3 जो आपने फोकस करना है, विच इज कॉल्ड एज रेक्टिफिकेशन इन नेक्स्ट अकाउंटिंग पीरियड। सो वी हैव 3 टाइप्स विच वी हैव टू फॉलो, ठीक है फ्रेंड्स? ये बात याद रखना, हमारे पास 3 टाइप्स होंगे। पहले मैं इससे स्टार्ट कर रहा हूं, सिंपल रेक्टिफिकेशन यूजिंग सस्पेंस अकाउंट। तो बच्चे आ जाएं अपने ICI के मॉड्यूल पे, और ICI के मॉड्यूल पे बच्चा
मैं आप लोगों को पहले स्टार्ट कर रहा हूँ सिंपल रेक्टिफिकेशन यूजिंग सस्पेंस अकाउंट का एक क्वेश्चन आपको समझाने जा रहा हूँ। सो बच्चे क्या करें दोस्त, आप सबसे पहले आ जाएं विद इलस्ट्रेशन नंबर 5। बेटा आप लोग को ना आईसीआई के मॉड्यूल में एक दो क्वेश्चंस और दिए हुए हैं, जैसे आपको बोलेगा विदाउट यूजिंग सस्पेंस अकाउंट, उस पर टाइम मत वेस्ट करिए, आप सीधा सीधा फॉलो करिए रेक्टिफिकेशन यूजिंग सस्पेंस अकाउंट, क्योंकि वही मेनली एग्जाम में आना है। सस्पेंस को ज्यादा यूज करिए। चलिए हम आते हैं इलस्ट्रेशन 5, ठीक है, विच इज एक्चुअली गिवन ऑन पेज नंबर 2.99। आपको बोलता है करेक्ट द फॉलोइंग एरर्स इन द बुक्स ऑफ मिस्टर दत्त, द ट्रायल बैलेंस वॉज 493 एक्सेस क्रेडिट। एक बात याद रखना, ये आपको सस्पेंस अकाउंट का बैलेंस स्टार्टिंग में गिवन होता है, अगर एक्सेस क्रेडिट लिखा होगा तो इसको आपने शो करना है डेबिट साइड पे, और अगर एक्सेस डेबिट लिखा होता है तो इसको हमने शो करना होता है क्रेडिट साइड पे, राइट। डिफरेंस वॉज पोस्टेड टू सस्पेंस अकाउंट, एग्रीड। अब आपको क्वेश्चन क्या दे रहा है और आपको करना कैसे चाहिए। सी गाइस, जब भी आप एक सिंपल रेक्टिफिकेशन वाला क्वेश्चन करें, मैं आपको रेकमेंड करूंगा आप एक रफ पैटर्न पे, अगर आपको कन्वीनियंस लगता है तो करेक्ट एंट्री और रॉन्ग एंट्री के छोटे छोटे कॉलम्स बना लें, ठीक है। मेन आपका आंसर होगा रेक्टिफाइंग एंट्री। एक बात याद रखना माय डियर फ्रेंड्स, योर मेन आंसर विल बी रेक्टिफाइंग एंट्री इटसेल्फ। आपका करेक्ट और रॉन्ग कोई एग्जामिनर चेक नहीं करने वाला, क्यों सर क्यों हमने बनाना क्यों है, अपने लिए बनाना है। तो ये रफ वर्क है, दिस साइड इज अ रफ वर्क, दिस इज योर फेयर वर्क विच यू हैव टू प्रेजेंट। ओके समझिए, अमाउंट 100 का रिसीव करा डीदास से, हमने उसको कैश बुक में एंटर नहीं करा। अब समझो जरा ध्यान से, वर्ड लिखा है कैश बुक, अगर वर्ड दिया बुक, बुक का मतलब होता है कंप्लीट ओमिशन, याद रखो। जितने बच्चों को नहीं पता बेटा याद रख लीजिए, जहां पर लिखा है बुक, बुक का मतलब होता है कंप्लीट ओमिशन। सो कंप्लीट ओमिशन की एंट्री है, इसका मतलब मुझे कैश आया दीदास से, मुझे करेक्ट एंट्री करनी थी, मैंने वहां पर कैश टू दीदास वो 100 रुपीज से मैंने एंट्री करनी थी, मैंने नहीं करी, आई डू इट नाउ। सो मैं वो एंट्री अब कर लूंगा। ये लीजिए भाई, दिस इज द फर्स्ट एंट्री। ओके सेकेंड, टोटल ऑफ रिटर्न इनवर्ड बुक्स हैज बीन कास्ट 100 short। बच्चा देखो, सेल रिटर्न का बैलेंस होता है डेबिट, जितने बच्चों को नहीं पता थोड़ा सा फोकस कर लो, ठीक है। मैंने क्लास में आप लोगों को एक पूरा प्रॉपर फंडास दिए हुए हैं बच्चे, अगर याद करेंगे तो, बच्चे बड़ा इसको फोकस करके याद कर ले, मैंने आपको प्रॉपरली फंडास लिखवाए हुए। सेल रिटर्न का बैलेंस होता है डेबिट, ठीक है। अगर आपने उसको कम लिखा, कास्ट शॉर्ट मीन्स अंडर कास्ट, उसको आपने बढ़ाना है, बढ़ाना है तो उसको और डेबिट करना है, तो आप सेल रिटर्न को और डेबिट करोगे। सामने अब एंट्री को कंप्लीट करने के लिए कोई और एंट्री नहीं है, सो वील राइट सस्पेंस अकाउंट। अच्छा बच्चों का एक बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन आता है, सर नरेशंस, मेरे दोस्त अगर तो एग्जाम में टाइम होगा ना तो जरूर लिखना, नहीं होगा तो छोड़ देना। ये बेवकूफी मत करना कि नरेशंस लिखने के चक्कर में तुम सम खराब कर लो। नरेशंस का क्या तरीका होता है, एंट्री पास करो जर्नल के प्रॉपर फॉर्मेट में, स्केल पेंसिल लेके जाओ, याद रखिएगा स्केल पेंसिल लेके जाइए, स्केल पेंसिल लेकर प्रॉपर फॉर्मेट तैयार करो, एक एक लाइन नीचे छोड़ते जाओ, लास्ट में जब पेपर खत्म हो जाता है, टाइम बच रहा है तो नरेशंस लिख दो, वरना छोड़ दो, क्योंकि नरेशंस का सीए के अंदर मैक्सिमम आधा या एक नंबर कटता है,
वो भी शायद ना काटे अगर टीचर एग्जामिनर थोड़ा बेचारा सपोज कर लो भाई नाराज नहीं है, बेचारा थोड़ा खुशनुमा इंसान है, तो वो नंबर्स नहीं काटेगा, राइट? तो ये बातें याद रखिएगा. परचेज ऑफ ऑफिस टेबल कॉस्टिंग 300 हैज बीन पास थ्रू परचेज डे बुक. अब जरा समझो, ऑफिस टेबल आपने परचेज करा, ठीक है. पहली बात यार, ऑफिस टेबल परचेज करा वो तो यार फर्नीचर होना चाहिए, उसको मैंने परचेज दिखा दिया, गलत करा भाई. सो मेरी एंट्री क्या होती है कि मुझे फर्नीचर को डेबिट करना चाहिए था. मैंने किसको डेबिट कर दिया मेरे भाई, मैंने परचेज को डेबिट कर दिया, गलत करा यार. सो प्रैक्टिकली क्या करना चाहिए, फर्नीचर को मुझे डेबिट करना चाहिए जो कि नहीं करा हुआ 300 से, और परचेज जो मैंने फालतू में डेबिट करा हुआ है उसको क्रेडिट करना चाहिए. तो ये लीजिए भी एंट्री आ गई, फर्नीचर टू परचेजेस, ये एंट्री आ जाती है, ठीक है. अंश पेपर में ना मैं आपको रेकमेंड करूंगा आप सिर्फ रेक्टिफाइंग एंट्री प्रेजेंट करो जर्नल के फॉर्मेट में, ऐसे मत करना. देखो एक चीज याद रखना, पेपर में मेरे बच्चा प्रेजेंटेशन जो है ना वो बड़ी मैटर करती है. बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, ढकनों की तरह पेन से ही लाइनें खींची जा रहे हैं, पेन से ही फॉर्मेट्स बनाई जा रहे हैं, दे डोंट टेक पेंसिल्स. ये चीज गलत होती है, ऐसी गलती मत करना. यूज पेंसिल्स, पेंसिल से फॉर्मेट बनाओ प्रॉपरली, और आप जब रेक्टिफिकेशन का प्रेजेंटेशन दे रहे हो आपको सिर्फ रेक्टिफाइंग एंट्री दिखानी है, बाकी आप रफ में करते रहो, ठीक है. आपको रफ पेज मिलते हैं बच्चा, कोई पेजेस की कमी नहीं है आईसीए के पास, बहुत है, आप आराम से लिखो वहां पर. उसके बाद सॉरी, फिर हम बात करते हैं 375 पेड फॉर वेजेस टू वर्कमैन फॉर मेकिंग शो केसेस. दोस्त शो केसेस का मतलब होता है फर्नीचर तैयार करना, शो केस होता है फर्नीचर तैयार करना. उसको मैंने गलती से क्या करा, मैंने वेजेस में डाल दिया. सो भाई मेरे मैंने क्या करा, एक्चुअली में मुझे ये फर्नीचर में दिखाना चाहिए था. शो केस मीन्स जो हम लोग शो केस बनाते हैं, और मैंने क्या करा दोस्त, इसको वेजेस दिखा दिया. सो याद रखना, फर्नीचर को डेबिट करना था, नहीं करा हुआ, अब कर देंगे, वेजेस को क्रेडिट कर दिया. अमाउंट लीजिए, अमाउंट आप देखोगे इसका अमाउंट है 375, 375 रुपए. ये लो भाई 375. आगे देखिए 67 का आपने कोई परचेस करा, और ट्रेड पेबल्स, बच्चा ट्रेड पेबल्स होते हैं क्रेडिटर्स. जितने बच्चों को ये सब टर्म्स नहीं पता ना याद रखना, ट्रेड पेबल्स का मतलब होता है क्रेडिटर्स. तो ट्रेड पेबल्स में आपने 60 रुपीज दिखा दिया. सो दोस्त एक्चुअली जब आप एंट्री करते हो ना तो आपकी करेक्ट एंट्री होती है परचेज टू क्रेडिटर्स. 67 से क्रेडिटर्स को क्रेडिट करना था, परचेज तो ठीक है, बट आपने जब क्रेडिटर्स लिखा आपने 60 लिख दिया. सो देयर इज अ मिस्टेक इन क्रेडिटर्स. सो क्रेडिटर्स को आपने कम लिखा हुआ है, आप ठीक करने के लिए क्रेडिटर्स को और लिखोगे 7, सामने क्या आ जाएगा, सस्पेंस 7 रुपए. तो एंट्री सस्पेंस टू क्रेडिटर्स 7 रुपीज. सो एंट्री क्या हो जाएगी दोस्त, सस्पेंस टू क्रेडिटर्स 7 रुपीज. ओके उसके बाद चेक 200 रुपए का रिसीव करा जोशी से, डिसऑनर हो गया, उसको हमने अलाउंसेस अकाउंट में डाल दिया. देखो पहले आप बात समझो, जब आपको चेक मिलता है जोशी से, ठीक है, सो नॉर्मली आप एंट्री पास करते हो, नॉर्मली आपकी एंट्री होती है बैंक टू जोशी. डिसऑनर होता है तो आपकी एंट्री रिवर्स होती है, दैट शुड बी जोशी टू बैंक. आपने क्या करा, आपने जोशी लिखा नहीं, आपने जोशी के बदले अलाउंसेस लिख दिया. आपकी मिस्टेक क्या है, आपने जोशी के बदले अलाउंसेस लिख दिया. तो लॉजिकली आपकी सही एंट्री आपने गलत कर दी,
अब आपके पास जोशी को डेबिट करना था, नहीं किया हुआ, अलाउंसेस को कैंसल करने के लिए मैं क्रेडिट करूंगा, अमाउंट मेरे पास आता है 200 रुपीज, 200 रुपए। सो 200 रुपए से मैं अमाउंट अपना क्रेडिट करूंगा। यस भाविश भाई, मेरी तरह खुशनुमा बच्चा, मैं तो हर कंडीशन में खुश रहता हूं, अब मेरी टेंशन छोड़ो। लाइफ में बेटा बहुत सारी मुश्किलें आई, बहुत सारी गई, बट एक चीज वो मेरे से नहीं छीन सकी, जितनी मर्जी मुश्किलें आई, दे वर नॉट एबल टू स्नैच माय हैप्पीनेस, माय कॉन्फिडेंस, माय करेज, माय स्ट्रेंथ। सो ये लाइफ का फंडा याद रखो बेटा, लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते हैं, आपको ये जो वर्ड्स हैं माय हैप्पीनेस, माय करेज, माय स्ट्रेंथ, माय मोटिवेशन, माय कॉन्फिडेंस, ये जो माय आप लगा लगा के बार बार बोल रहे हो दोस्त, ये छोड़ना ही नहीं लाइफ के अंदर। जब ये छूट गए लाइफ में, याद रखो खत्म हो गया काम, ठीक है। सो ये बातें दिमाग में रखना बच्चा। देखो सिंपल सा फंडा है, मैं आपको एक सिंपल सी बात बताता हूं, लाइफ इज लाइक अ स्क्वाट। सिंपल सी बात बताता हूं बच्चों को, मैं समझाता होता हूं, लाइफ इज लाइक अ स्क्वाट। यू नो व्हाट इज अ स्क्वाट? अगर आप लोग थोड़ा कभी वर्कआउट करते हो दोस्त, तो हम क्या करते हैं, अपने ना शोल्डर्स पे वेट रख के लेग्स की एक्सरसाइज लगाते हैं, उसे स्क्वाट कहते हैं। जब आप शोल्डर्स पे वेट रखते हो ना, तो वो आपको नीचे की तरफ पुश करता है, ठीक है। अब आप अपनी ताकत से उस वेट को ऊपर उठाते हो, आप अपनी स्ट्रेंथ से उस वेट को ऊपर उठाते हो, तो आपका क्या है, लाइफ क्या है, वो स्क्वाट है, वो स्क्वाट का वेट है जो आपको नीचे गिराने की कोशिश करता है, और आप अपनी ताकत से, अपनी स्ट्रेंथ से उसको ऊपर उठाते हो। सो लाइफ इज अ स्क्वाट, याद रखो बेटा, एंड ओनली विद योर स्ट्रेंथ यू कैन पुल अप दैट वेट ऑफ लाइफ। सो ये फंडा याद रखना बच्चा। सो हमेशा खुश रहो, हमेशा हैप्पी रहो, ओके। सो दोस्त इन बातों को जरा दिमाग में रखिएगा, आगे बात करते हैं। 1000 रुपया आपने परचेस करा मोटरसाइकिल की परचेस के लिए, जो मिस्टर दत्त के वहां पर अपना, मिस्टर दत्त हो गया मतलब खुद ओनर, मतलब अल्टीमेटली मेरे भाई ये तो ड्राइंग्स हो गई, ये तो ड्राइंग्स हो गई दोस्त। और आपने क्या करा, आपने इसको वहां पर मिसेलेनियस एक्सपेंस अकाउंट में चार्ज कर दिया। सो अल्टीमेटली क्या फंडा था, आपको यहां पर ड्रॉइंग्स को डेबिट करना था, आपने मिसेलेनियस एक्सपेंस को चार्ज कर दिया। सो बच्चा ड्रॉइंग्स को डेबिट करके टू मिसेलेनियस एक्सपेंस को क्रेडिट करना है, अमाउंट है 1000, याद रखिएगा बेटा, ओके। नेक्स्ट, गुड्स 100 रुपए का, भाई याद रखिएगा, गुड्स 100 रुपए का रिटर्न करा कस्टमर ने, उसको इन्वेंट्री में ले लिया, बट अभी तक एंट्री नहीं पास करी, मतलब सिंपल सी बात करें तो सेल रिटर्न की एंट्री पास नहीं करी। मेरे भाई तुम्हारे गुड्स हुए सेल रिटर्न, तो तुम्हारे को एंट्री करनी चाहिए सेल रिटर्न टू डेटर्स, तो ये एंट्री तुमने पास नहीं करी, करो। उसके बाद 200 रुपए के सिंक को आपने सेल करे, उसके अकाउंट में आपने क्रेडिट कर दिया, बोलता है एंट्री वॉज मेड करेक्टली इन सेल्स बुक। दोस्त 200 रुपए का आपने सिंक को सेल करा, सो करेक्ट एंट्री शुड बी सिंक टू सेल्स 200 रुपए। अब आपने सेल्स में गलती कोई नहीं करी है, बट आपने इंस्टेड ऑफ डेबिटिंग सिंक, आपने सिंक साहब को क्रेडिट कर दिया, तो अब यहां पर करेक्शन क्या करना है बच्चा, सिंक साहब को आपको 200 रुपए से डेबिट करना था, नहीं किया हुआ, एक कर दो,
एक जो गलती से क्रेडिट करा है भाई इसको वापस डेबिट करो, तो हमारा यहां पर टोटल अमाउंट हो जाएगा 400। अब सामने जब भी एंट्री इनकम्प्लीट हो उसका एक ही सहारा होता है, वो होता है सस्पेंस अकाउंट। दैट इज व्हाट, दैट इज सस्पेंस अकाउंट। सो भाई ये फंडा सारे बच्चे याद रखना, दैट इज सस्पेंस अकाउंट। अब मैंने इसी के बेस पर सस्पेंस अकाउंट बना देना है, समझिए। सस्पेंस अकाउंट वाले जो क्वेश्चंस होंगे वो प्रैक्टिकली बड़े सिंपल से क्वेश्चंस आपको आएंगे, सारे बच्चे बड़ा याद रखना, बहुत ही सिंपल से क्वेश्चंस आएंगे। वो क्या, सबसे पहले आप लिखोगे टू डिफरेंस इन ट्रायल बैलेंस, या आप लिखोगे बैलेंस ब्रॉट डाउन, दैट्स 493। ठीक है जी, हमारे पास आ गया 493 आ गया बैलेंस। उसके बाद आप जब एंट्री चेक करोगे, आपकी सेकेंड एंट्री आप देखो, वहां पर आपने नोट करा होगा उसमें है रिटर्न इनवर्ट टू सस्पेंस, तो बाय सेल रिटर्न आपके पास आ जाएगा 100। जिस जिस एंट्री में सस्पेंस होगा उसका लेजर बना लेना है, सिंपल। ठीक है, जिस जिस एंट्री में सस्पेंस होगा तो उसका लेजर बना लेना। जैसे आप देखोगे नेक्स्ट आपके पास सस्पेंस टू क्रेडिटर्स की एंट्री है, पांचवी एंट्री चेक करो, सस्पेंस टू क्रेडिटर्स 7 रुपए। फिर आप देखोगे लास्ट एंट्री में सिंह साहब की एंट्री है, बाय सिंह 400। सो दोस्त 90% केसेस में बोथ साइड सस्पेंस अकाउंट का मैच कर जाता है, 10% सिचुएशंस में नहीं मैच करता, और वो हमारा आंसर आता है डिफरेंस इन ट्रायल बैलेंस का। तो एक ये वाले क्वेश्चंस, ऐसे क्वेश्चंस पे आप फोकस करिए जो कि बहुत जरूरी है। ठीक है, मतलब इसमें अल्टीमेटली क्या है भाई कि आपके पास ऐसे क्वेश्चंस जो हैं वो आपको पूछे जाएंगे। अब अगर सपोज कर लीजिए, लेट्स टेक एन एग्जांपल, हमें इसी क्वेश्चन को लेके चलना है, और मान लीजिए इसी क्वेश्चन में मुझे पूछ लेता है एक टाइप टू, एक फंडा और आ जाता है, अभी पूछा नहीं है, सपोज कर लो आपको बोलता है इफेक्ट ऑफ प्रॉफिट्स बताओ। ओके, याद रखे इफेक्ट ऑन प्रॉफिट्स आपसे दो तरीके से पूछे जा सकते हैं, मतलब आपने जो गलतियां करी हैं उसका प्रॉफिट्स पे क्या इंपैक्ट होगा। अब इफेक्ट ऑन प्रॉफिट्स आपके दो फॉर्म में होते हैं, या तो रेक्टिफिकेशन के पहले पूछेगा, या रेक्टिफिकेशन के बाद पूछेगा। याद रखना बच्चा, या तो आपसे बिफोर रेक्टिफिकेशन इफेक्ट ऑफ प्रॉफिट्स पूछेगा, या आपसे पूछेगा आफ्टर रेक्टिफिकेशन। सो आप लोगों ने यही बात दिमाग में रखनी है, या तो होगी बिफोर रेक्टिफिकेशन या होगी हमारी आफ्टर रेक्टिफिकेशन। ओके, आई एम बीइंग स्लो थोड़ा सा इस पॉइंट पे। एक चीज याद रखना, आप लोगों को शायद ये बात पता होगी कि प्रॉफिट्स का इफेक्ट मतलब पीएल अकाउंट, और आपको पता है पीएल में सिर्फ नॉमिनल नेचर की आइटम्स आती हैं। सो मेरा कहने का मतलब ये हो गया कि अगर नॉमिनल अकाउंट्स में गलतियां होंगी तो ही प्रॉफिट पे इफेक्ट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। सिंपल सी बात करें, अगर आपके नॉमिनल अकाउंट्स में मिस्टेक्स होंगी तो आपके प्रॉफिट्स पे इफेक्ट होगा, अदरवाइज देयर विल बी नो इफेक्ट। सिंपल सा फंडा, ठीक है। सो अब अगर हम बात कर रहे हैं बिफोर रेक्टिफिकेशन, सपोज अभी इस क्वेश्चन के अंदर मैं लेता हूं कि मैं अभी रेक्टिफिकेशन नहीं करूंगा बट मैं प्रॉफिट्स पे इफेक्ट देखूंगा, तो इसको कुछ इस तरीके से हम थोड़ा बीआर स्टाइल में बनेगा, ऐसे लिखते हैं इफेक्ट ऑन प्रॉफिट्स। अब प्रॉफिट जो है उसमें प्लस करना है कि माइनस करना है, हमने ये समझना है कि प्रॉफिट्स में इन चीजों को प्लस करना है कि माइनस करना है। ओके, अब जैसे फॉर एग्जाम्पल आप वापस आओ क्वेश्चन पे और फर्स्ट पार्ट समझो। 100 रुपया फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट आपको बता रहा हूं, पहला ए पार्ट
आपको 100 रुपया डी दास से मिला, आपने कैश बुक में एंट्री नहीं करी। मतलब अगर आप देखोगे तो एक तो कैश अकाउंट इफेक्ट हुआ, कैश अकाउंट एक रियल अकाउंट होता है। सेकेंड इफेक्ट हुआ हमारा दास अकाउंट, दास अकाउंट इज ए पर्सनल अकाउंट। दोस्त इसका मतलब ये हो गया कि ए एंट्री हैज नो इफेक्ट ऑन प्रॉफिट्स। अंडरस्टूड? ए एंट्री हैज नो इफेक्ट ऑन प्रॉफिट्स। एंड माइंड इट गाइस, प्रेजेंटली आई एम चेकिंग द इफेक्ट्स बिफोर रेक्टिफिकेशन। मतलब गलती को ठीक करने के पहले मेरे प्रॉफिट्स पे क्या फर्क पड़ा। सो अगर आप देखोगे, इफ द मिस्टेक इज इन पर्सनल एंड रियल अकाउंट दैट विल नॉट इफेक्ट माई प्रॉफिट, सो आंसर इज निल। सो इट विल बी नाइदर एडेड और सब्ट्रैक्टेड। ओके, लेट्स मूव ऑन टू सेकेंड पार्ट। सेल्स रिटर्न इज अ पार्ट ऑफ सेल्स। सेल्स इज अ नॉमिनल अकाउंट। अगर तुम सेल रिटर्न कम लिखते हो, थोड़ा यहां से सोचना, अगर तुम सेल रिटर्न कम लिखते हो दोस्त, अगर तुम सेल रिटर्न कम लिखते हो तुम सेल्स को बढ़ा रहे हो, क्योंकि नॉर्मली सेल रिटर्न डिक्रीजेज योर सेल्स। तो अगर मैंने सेल रिटर्न को कम लिखा तो मैंने सेल्स को बढ़ा दिया। सिंपल सा फंडा। या आप ऐसे याद करो, देखो नॉमिनल अकाउंट में ऐसे याद करो, अगर तुमने डेबिट कुछ भी बढ़ा दिया, ठीक है, सो इसका मतलब होता तुमने प्रॉफिट कम कर दिए। अगर तुमने डेबिट कम करा तो तुमने प्रॉफिट बढ़ा दिए, बिकॉज डेबिट का प्रॉफिट के साथ इनवर्स रिलेशन होता है। डेबिट होता है खर्चे, डेबिट में होते हैं खर्चे, ठीक है। अब क्रेडिट का डायरेक्ट रिलेशन, अगर तुमने क्रेडिट बढ़ाया प्रॉफिट बढ़ गए, क्रेडिट कम हुआ तो प्रॉफिट कम हो गए। सिंपल सी बात है। तो अभी अपने को यही चीजें समझनी है, ठीक है। तो आप इसमें नोटिस करिए, अगर मैंने सेल रिटर्न का बैलेंस क्या होता है, डेबिट, सेल रिटर्न इज डेबिट। अब मैंने डेबिट को कम लिखा, डेबिट को कम लिखने से मेरे प्रॉफिट बढ़ गए, यस प्रॉफिट बढ़ गए। डेबिट को कम लिखा, प्रॉफिट बढ़ गए कितने से बढ़ गए, 100 से। सो बी एंट्री प्रॉफिट बढ़ गए। अच्छा बच्चा बोलेगा सर ठीक करेंगे, तो बेटा वो ठीक करेंगे बाद में, पहले देखो जो गलती हुई है गलती का इफेक्ट क्या पड़ा। पहले ये देखो कि जो तुमने मिस्टेक कमिट कर दिया है उस मिस्टेक का क्या इंपैक्ट पड़ रहा है तुम्हारे अकाउंट्स पे। अच्छा सी पॉइंट पे, आपने ऑफिस टेबल परचेज करके उसको परचेज बुक में डाल दिया। परचेज इज योर नॉमिनल अकाउंट। परचेज में डालने का मतलब तुमने डेबिट को बढ़ा दिया। अगर मैंने डेबिट बढ़ाया तो मैंने प्रॉफिट कम कर दिए हैं। कोई चीज जबरदस्ती परचेज में डालने का मतलब हो गया तुमने खर्चे बढ़ा दिए। खर्चे बढ़ाने का मतलब हो गया प्रॉफिट कम हो गए, तो तुम्हारा 300 रुपए से बैलेंस कम हो गया। ओके, वेजेस को तुमने वेजेस में नहीं दिखाया, शोकेस फर्नीचर को तुमने वेजेस में दिखा दिया। मैं उल्टा बोल रहा हूं, आई एम सॉरी। सो तुमने अगर उसको वेजेस में दिखा दिया मेरे दोस्त, तो तुमने गलती कर दी। तुमने बिना वजह खर्चे बढ़ाए, बिना वजह 375 से खर्चे बढ़ाकर तुमने प्रॉफिट कम कर दिए। फालतू का खर्चा दिखा दिया, प्रॉफिट कम हो गए। ओके, नाउ चेक आउट द ई पॉइंट। ई पॉइंट स्टेट्स दैट देयर इज अ मिस्टेक इन पर्सनल अकाउंट। And my dear friends, if there's a mistake in personal account, we need not rectify any item in profits, because profits will be affected only through nominal account. So, क्या मुझे यहां पर trade payables का effect दिखाना है? नहीं. So, E has no impact. Okay. सो गाइस नेक्स्ट, चेक रिसीव करा, उसको मैंने गलती से अलाउंसेस में डाल दिया। अलाउंसेस इज एन एक्सपेंस अकाउंट। एक्सपेंस दैट मींस यू हैव इंक्रीज द डेबिट अननेसेसरली, तो प्रॉफिट्स मेरे कम हो गए। सो मेरे पास यहां पर 200 रुपए से प्रॉफिट्स कम हो गए। तो ये चीजें याद रखिएगा बच्चा, ये पूछी जा सकती है। उसके बाद
1000 रुपया मैंने पे करा था ड्राइंग्स का, गलती से खर्चों में दिखा दिया, ड्राइंग्स खर्चों में, खर्चे बढ़ा दिए, खर्चे बढ़ाने से दोस्त मेरे प्रॉफिट्स कम हो गए, खर्चे बढ़ाने से मेरे प्रॉफिट्स कम हो गए। फिर 100 रुपए के गुड्स कस्टमर ने रिटर्न करे, मैंने एंट्री पास नहीं करी। बेटा तुमने सेल रिटर्न की एंट्री पास नहीं करी, सेल रिटर्न एक डेबिट आइटम होती है, तुमने नहीं दिखाई। सेल रिटर्न एक डेबिट आइटम तुमने नहीं दिखाई। अगर तुमने डेबिट नहीं दिखाया मतलब डेबिट कम हो गया, डेबिट नहीं दिखाया मतलब डेबिट कम हो गया, डेबिट कम हो गया इसका मतलब प्रॉफिट बढ़ गए, तो 100 रुपए से तुम्हारे प्रॉफिट बढ़ गए। आई होप एवरीबडी इज अंडरस्टैंडिंग दिस। मेरे 100 रुपए से प्रॉफिट बढ़ गए। सेल रिटर्न नहीं शो करना मतलब क्या होता है, सेल रिटर्न एक डेबिट आइटम होती है, सेल रिटर्न नहीं शो करना मतलब तुमने डेबिट को कम कर दिया। अच्छा, फिर गलती सिंह एंड कंपनी में थी। सिंह एंड कंपनी एक पर्सनल अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट की गलती क्या मेरे प्रॉफिट को इफेक्ट करेगी? नो। सो आई एंट्री हैज नो इंपैक्ट। सो लॉजिकली इसको क्या करना चाहिए? अगर हम बिफोर रेक्टिफिकेशन दिखाते हैं, 300, 375, 200, 1000, ये आपके पास आ गया -100 and 100। सो 1675 से मेरे डिक्रीज इन प्रॉफिट्स हैं। डिक्रीज इन प्रॉफिट्स क्यों? बिकॉज माइनस साइड ज्यादा है। सो नेट डिक्रीज इन प्रॉफिट्स 1675। अब अगर सपोज कर लो यही चीज आपको आफ्टर रेक्टिफिकेशन में करनी है, बच्चा इसमें दिमाग मत लगाओ। आफ्टर रेक्टिफिकेशन में क्या करते हैं कि जो तुम्हारी माइनस वाली आइटम्स है उनको प्लस में शो कर दो और प्लस वाली आइटम्स को माइनस में शो कर दो, और तुम्हारा आंसर बिल्कुल रिवर्स हो जाएगा, इंक्रीज इन प्रॉफिट्स 1675। सो मैं आपको रिकमेंड करूंगा एग्जाम में आपको चाहे बिफोर पूछा हो चाहे आफ्टर पूछा हो, आप बिफोर निकाल लो और बिफोर निकाल के उसको रिवर्स कर दो। सबसे आसान तरीका होता है, ठीक है? सो ये अब बच्चों का थॉट प्रोस्पेक्ट रहेगा, बिफोर पहले निकाल लिया उसको रिवर्स कर दिया, क्या करना है दोनों निकाल के दिखा दिए। क्योंकि एग्जाम में कई बार मेंशन नहीं होता कि बिफोर रेक्टिफिकेशन इफेक्ट पूछ रहा है कि आफ्टर पूछ रहा है, तो एग्जाम में अगर सपोज कर लो क्लेरिफिकेशन नहीं आ रही है, क्वेश्चन पढ़ के आपको कुछ क्लेरिफिकेशन नहीं है, तो बहुत सारे टीचर्स कहते हैं अज्यूम कर लो आफ्टर रेक्टिफिकेशन। मैं आपको रेकमेंड करूंगा भाई 1 मिनट तुझे लगेगा मैक्सिमम, ज्यादा से ज्यादा, बिफोर निकाल के उसको रिवर्स कर दे, दोनों प्रेजेंट कर दे, बिफोर रेक्टिफिकेशन आफ्टर, टीचर को मार्क्स काटने का मौका ही मत दो। तो बच्चा अगर आप देखोगे हमने इस एक क्वेश्चन से दो टाइप्स कवर कर लिए, सिंपल रेक्टिफिकेशन विद सस्पेंस अकाउंट एंड इफेक्ट ऑन प्रॉफिट्स। तो अगर तो बच्चों को ये क्लियर है, आपको पता है आपको क्या करना है, यू हैव टू प्रेस लाइक्स विद स्टार्स, लाइक्स विद स्टार्स, अगर आपको ये सारा कॉन्सेप्ट क्लियर है। एंड इफ यू हैव एनी डाउट्स एंड क्वेरीज मेरे फ्रेंड्स, प्लीज फटाफट से मेंशन करके पूछ लीजिए, अदरवाइज मैं नेक्स्ट टॉपिक पे आ रहा हूं। जल्दी से लाइक्स एंड स्टार्स इफ इट इज क्लियर, फटाफट से दोस्त, स्टे पॉजिटिव इन लाइफ एंड स्टे हैप्पी ऑल्सो, इट्स नेसेसरी। If you have any doubts or queries, please do ask me. And I would recommend each one of you should press and send your note. Yes, dear, आप effect of profits ऐसे ही show कर सकते हो, जहां मैंने खुशबू जी A B C D लिखा है, आप उसके बदले ज्यादा से ज्यादा statement लिख सकते हो थोड़ी सी। Yes, बच्चा आप ऐसे ही प्रेजेंट कर सकते हो, सिर्फ वहां पर स्टेटमेंट लिख दीजिएगा। ओके, okay.
चलिए फ्रेंड्स, अब हम आते हैं, एक हमारे पास टाइप था विच इज कॉल्ड एज रेक्टिफिकेशन इन नेक्स्ट अकाउंटिंग पीरियड। अब समझो, एक बड़ी अच्छी बात लिखी होती है, इसको समझना बच्चा। कई बार सम्स में लिखेगा कि दोस्त रेक्टिफिकेशन करनी है, ठीक है, अपनी मिस्टेक को ठीक करना है, बट जो तुमने गलती करी है, जो तुमने मिस्टेक करी है, उसको ठीक करना है अगले साल। मतलब इस साल ठीक नहीं करना, अगले साल जाके ठीक करो, ठीक है। तो इस केस में हम करते क्या हैं, छोटी सी बात याद रखना, इसका एक रूल दिमाग में बिठा लो। फॉर ऑल नॉमिनल अकाउंट्स वी यूज प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट अकाउंट। बस इतना सा रूल दिमाग में बिठा लो कि जितने भी नॉमिनल अकाउंट्स होंगे भाई, उसके लिए आपने क्या करना है, आपने पीएल एडजस्टमेंट वर्ड यूज करना है रेक्टिफिकेशन एंट्रीज में। तो रेक्टिफिकेशन एंट्रीज में नॉमिनल अकाउंट्स की गलतियां जब हम ठीक कर रहे होते, तो आपने नॉमिनल अकाउंट्स को डेबिट या क्रेडिट नहीं करना, आपने पीएल एडजस्टमेंट को डेबिट या क्रेडिट करना है एज द सिचुएशन गोस। सर कैसे, चलिए हम एक क्वेश्चन करेंगे। अच्छा ये तो आप लोगों को पता लग ही रहा है, जो जो मैं करा रहा हूं वो इंपॉर्टेंट है। एक ये एट्थ वाला देखिए प्लीज, दिस इज अगेन एन इंपॉर्टेंट वन। आपको लिखा होगा कि मिस्टर रॉय वॉज अनेबल टू एग्री विद द ट्रायल बैलेंस ऑफ लास्ट ईयर, रोड ऑफ द डिफरेंस टू पीएल एडजस्टमेंट अकाउंट। नेक्स्ट ईयर ही अपॉइंटेड अ सीए हु एग्जामिन्ड द ओल्ड बुक्स एंड फाउंड द फॉलोइंग मिस्टेक्स। सो दिस रेक्टिफिकेशन इज डन इन नेक्स्ट ईयर। सो विद दिस लाइन यू कम्स टू नो दैट दिस रेक्टिफिकेशन इज बीइंग डन इन अगले साल। तो ये रेक्टिफिकेशन दोस्त अगले साल हो रही है, ये रेक्टिफिकेशन इस साल हो ही नहीं रही, ठीक है। सो यहां से आपको पता लग जाएगा कि ये रेक्टिफिकेशन कब हो रही है, अगले साल हो रही है। ओके, अब सुनिए, आपने स्कूटर परचेज करा, आपने उसको कन्वेंस अकाउंट में डेबिट कर दिया, ठीक है। आप समझिए, लेट्स मेक अप विद द रफ एंड फेयर वर्क। दिस इज रफ एंड दिस इज द फेयर रेक्टिफाइंग एंट्री, दिस इज करेक्ट एंड रॉन्ग एंट्री। रफ वर्क, बच्चा आपने स्कूटर परचेज करा तो आपकी एंट्री आनी चाहिए, स्कूटर अकाउंट को डेबिट करना चाहिए, आपने कन्वेंस अकाउंट को डेबिट कर दिया तो रेक्टिफाइंग एंट्री होनी चाहिए स्कूटर टू कन्वेंस, कन्वेंस को कैंसिल करना चाहिए आपको, नॉर्मल एंट्री ये होनी चाहिए विद द अमाउंट 3000, ठीक है, विद द अमाउंट 3000। बट होल्ड ऑन, हमें क्या करना है, हमने यहां पर कन्वेंस वर्ड नहीं यूज करना, बिकॉज कन्वेंस इज योर, याद रखना, नॉमिनल अकाउंट। सो कन्वेंस के बदले आप यहां पे यूज करोगे पीएल एडजस्टमेंट अकाउंट। बस दिस इज द फैक्ट विच यू हैव टू फॉलो। अच्छा एक चीज और पढ़ लेना, क्वेश्चन के लास्ट में लिखा हुआ है कि 10% सारे व्हीकल पे डेप्रिसिएशन लगता है। सो आप जब यहां पर स्कूटर को डेबिट करने जाओगे 3000 से मत कर देना, लास्ट में लिखा है 10% डेप्रिसिएशन, दैट मींस आपको एंट्री करनी है 2700 के साथ। सो गाइस मेक थिंग्स वेरी क्लियर इन योर माइंड, सीधा कन्वेंस मत लिख देना, कन्वेंस के बदले आपने पीएल एडजस्टमेंट लिखना है। और मेरे दोस्त, मेरे प्यारे भाई बहन सारे को ढक्कन ऐसा मत करना कि कन्वेंस लिखकर कट करके फिर पीएल एडजस्टमेंट लिखना, ये सिर्फ मैं समझाने के लिए बताता हूं। ओके नेक्स्ट, अब जैसे आगे बोलता है, परचेस को आपने ओवरकास्ट करा 10,000 से, अब लॉजिकली क्या करते,
परचेज का होता है डेबिट बैलेंस। अगर तुमने ज्यादा लिख दिया तो तुम्हें करेक्ट एंट्री में परचेज को क्रेडिट करना चाहिए और सस्पेंस को डेबिट करना चाहिए, राइट? परचेज क्रेडिट, सस्पेंस डेबिट, ये एंट्री होती। सो अब मैं क्या करूंगा, सस्पेंस टू परचेज के बदले एंट्री पास करूंगा पीएल एडजस्टमेंट। आई नॉट यूज द वर्ड परचेजेस, परचेज के बदले आई यूज द वर्ड पीएल एडजस्टमेंट। ओके, एक आपने उधार की परचेज करी पी से, उसको गलती से आपने सेल में डाल दिया। समझो, अगर आपने परचेज करी पी से तो एंट्री शुड बी परचेज टू पी। आपने क्या करा, आपने उसको एंटर कर दिया एज सेल। सो कहने का मतलब ये हो गया कि ये 2000 की आपने एंट्री आपने पी टू सेल्स दिखा दी 2000 के साथ। अब इसको रेक्टिफाई कैसे करना चाहिए? जनरली मुझे परचेस को डेबिट करना चाहिए, जनरली। कैंसल करने के लिए सेल को डेबिट करना चाहिए। अच्छा, पी को क्रेडिट करना था 2000 से, नहीं करा, आप कर देंगे। एक जो फालतू में डेबिट कर दिया उसको भी क्रेडिट कर देंगे। अब एक्चुअली में परचेज और सेल तो मैं लिख नहीं सकता, दोनों नॉमिनल है, तो इसकी एंट्री आएगी पीएल एडजस्टमेंट 4000 टू पी 4000। सो आई विल नॉट यूज पीएल, सॉरी, परचेज एंड सेल, इंस्टेड आई यूज पीएल एडजस्टमेंट। तो इस तरीके से इसको रेक्टिफाई करते हैं। अच्छा, आगे देखिए, आपने कैश रिसीव करा ए से, उसको गलती से बी अकाउंट पे डाल दिया 1000। अच्छा, पोस्टेड टू द अकाउंट ऑफ बी रुपीज 1000। अब एक काम करिए, व्हेन रिसीविंग फ्रॉम ए तो एंट्री होनी चाहिए कैश टू ए 1000। आपने क्या करा बच्चा, आपने कैश टू बी कर दिया 1000। सो मिस्टेक इज इन पर्सनल अकाउंट, ठीक है? मुझे ए को क्रेडिट करना है, मैं करूंगा, बी को कैंसिल करने के लिए डेबिट करूंगा। सो फ्रेंड्स, इट्स अ मिस्टेक इन पर्सनल अकाउंट, सो नो पीएल एडजस्टमेंट इज रिक्वायर्ड। सी, पीएल एडजस्टमेंट इज नॉट रिक्वायर्ड फॉर एवरी एंट्री। ट्राई एंड अंडरस्टैंड दिस पॉइंट। पीएल एडजस्टमेंट इज रिक्वायर्ड ओनली व्हेन वी आर पुटिंग नॉमिनल अकाउंट इन रेक्टिफाइंग एंट्री। So try and understand this word, my friends, ki PL adjustment is required only when we are putting nominal account. Okay, next, receipt of cash from C was posted to the debit of his account 500. Okay, ab suniye, mere ko cash to C aana tha 500, cash mein galti nahi kari, C ko maine debit kar diya, ठीक है? अब मैं क्या करूंगा, यहां बड़ा सिंपल सा फंडा है दोस्त, सी को क्रेडिट करना था, नहीं करा, आप कर दूंगा। एक जो इसको कैंसिल करने के लिए कर दूंगा, सामने क्या आ जाएगा बच्चा, सस्पेंस 1000। ओके, 500 ड्यू बाय क्यू was omitted to be taken into trial balance. अब एक बात समझिए, ड्यू बाय मिस्टर क्यू मतलब हमने उससे पैसे लेने हैं, मतलब एक हिसाब से डेटर्स की एंट्री है, डेटर्स को मैंने ट्रायल बैलेंस में नहीं दिखाया, तो एंट्री शुड बी डेटर्स टू सस्पेंस। तो मिस्टेक अगेन, डेटर्स हमारे पर्सनल अकाउंट होते हैं, तो मिस्टेक पर्सनल अकाउंट में है, no PL adjustment is required, no entry for PL adjustment is required. फिर लिखा है sale of goods Mr. R को 2000 was omitted to be recorded. Now that's a complete omission, याद रखना। So entry क्या होती है, R to sales, मैंने इसको record नहीं करा, तो मैं करूंगा R to PL adjustment, ये एंट्री मैं रिकॉर्ड करना भूल गया, मैं करूंगा 2000, इसकी एंट्री को रिकॉर्ड करो।
ओके नेक्स्ट 2395 की परचेज गलती से 2593 दिखा दी. अगर आप नोटिस करोगे परचेज 2395 की हमने ओवरकास्ट कर दी है. तो बच्चा नॉर्मली परचेज को मुझे कैंसिल करना चाहिए, मुझे एंट्री करनी चाहिए सस्पेंस टू परचेज. सो 2593 2395 का डिफरेंस इट्स 198. अगर बच्चे चेक करें बेटा 2593 और 2395 का डिफरेंस इज माय डियर फ्रेंड्स 198. सो एंट्री शुड बी सस्पेंस टू परचेजेस. बस होल्ड ऑन, मुझे सस्पेंस टू परचेज वर्ड नहीं लिखना, मुझे सस्पेंस टू पीएल एडजस्टमेंट लिखना है क्योंकि मैंने वहां पर 198 से फालतू परचेजेस को वहां पर दिखाया हुआ है. तो परचेजेस को कम करना है. अगर आप देखोगे परचेज फालतू की दिखा दी. अब यहां पर क्या करते हैं, इतना करने के बाद सम रोको और एक छोटा सा पीएल एडजस्टमेंट अकाउंट बनाओ. याद रखो इन सब केसेस में छोटा सा पीएल एडजस्टमेंट. जैसे यहां पर आ जाएगा बाय स्कूटर, पहली एंट्री में पीएल एडजस्टमेंट था 2700 से. दूसरी एंट्री थी सस्पेंस टू पीएल एडजस्टमेंट, तो बाय सस्पेंस 10,000 से. तीसरी एंट्री पीएल एडजस्टमेंट टू पी थी, तो पीएल एडजस्टमेंट टू पी 4,000. चौथी एंट्री में पीएल एडजस्टमेंट नहीं था, वो बी टू ए थी. बच्चों ने एंट्रीज नोट करी होंगी. पांचवी एंट्री में सस्पेंस टू सी था, उसमें भी नहीं थी. छठी एंट्री में डेटर्स टू सस्पेंस था, उसमें भी नहीं था. सातवीं एंट्री में आर टू पीएल एडजस्टमेंट है, तो यहां पर आ जाएगा बाय आर. आठवीं एंट्री में सस्पेंस टू पीएल एडजस्टमेंट है, तो यहां पर आ जाएगा बाय सस्पेंस 198. ये करने के बाद, ये सारा कुछ करने के बाद मेरे पास यहां पर एक बैलेंस आएगा. That's 10898 and that balance is transferred to capital account. Yaad rakhna, any balance of PL adjustment is transferred to capital. Why? Because PL adjustment ka balance denote karta hai profits. Aur profits or loss ultimately kisko jaate hain? Owner ko. Owner ka account kya hota hai? Capital account. राइट सो बच्चे बेटा ये बात दिमाग में रखना. सस्पेंस अकाउंट तो नॉर्मल तरीके से बनेगा जैसे बनता है. याद रखना पीएल एडजस्टमेंट पे फोकस कर लीजिएगा. सो पीएल एडजस्टमेंट अकाउंट आपका बनेगा जिसका बैलेंस जाएगा कैपिटल अकाउंट के अंदर. सो फ्रेंड्स फटाफट से मुझे बताइए कि इज दिस क्वेश्चन क्लियर. अगर तो पीएल एडजस्टमेंट क्लियर है, अगर अभी तक आपको लाइक्स दबाने में हेजिटेशन हो रही है तो भाई अपनी हेजिटेशन को दूर करें और दबाएं. और साथ में जो बच्चे कर चुके हैं वो स्टार जरूर सेंड करें कि पीएल एडजस्टमेंट इज क्लियर. जल्दी से मैं वेट कर रहा हूं. अगर मेरे दोस्त सारे प्यारे बच्चे मुझे बता दें कि पीएल एडजस्टमेंट इज क्लियर. इफ एनीबडी स्टिल हैज अ डाउट प्लीज डू आस्क मी. जल्दी से माय डियर फ्रेंड्स प्लीज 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 डू मेंशन दैट पीएल एडजस्टमेंट इज क्लियर और नॉट क्लियर. बेटा इसकी एंट्री और अकाउंट दोनों करा है आर्ची मैंने. आर्ची जी इफ यू चेक इट आउट, मैंने इसकी एंट्रीज भी करी हैं, मैंने इसका अकाउंट भी बनाया है, मैंने दोनों चीजें करी हैं. ओके गाइस, हमारे जो आईसीआई की बुक में बड़ा सस्पेंस अकाउंट में बैलेंस आएगा, आप उसको डिफरेंस इन ट्रायल बैलेंस भी डाल सकते हो, बाय बैलेंस कैरेट डाउन भी डाल सकते हो, कैपिटल अकाउंट में भी डाल सकते हो. राघव जी याद रखिएगा, हमारा एक दोस्त राघव पूछ रहा है बेटा सस्पेंस अकाउंट का बैलेंस कहाँ जाएगा. आप उसको डिफरेंस इन ट्रायल बैलेंस भी लिख सकते हो, बाय बैलेंस कैरेट डाउन या ब्रॉड डाउन भी लिख सकते हो, जैसे मर्जी आप उसको ठीक से लिख सकते हो. तो चिंता मत करिएगा.
राइट। ओके अब भाई सारे बच्चे, एक क्वेश्चन वन है हमारी बुक पे, उस पे आ जाइए। वो क्वेश्चन वन आपको मैं करवाना चाहूंगा, अनसॉल्व्ड का पहला क्वेश्चन। देखिए टू एंड थ्री आपने करना है, इसके अंदर तीन क्वेश्चंस और तीनों ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना फ्रेंड्स, याद रखिएगा। क्वेश्चन वन आपको मैं करा रहा हूं, टू एंड थ्री आप ट्राई कर लेंगे, टू एंड थ्री ईजी है, वो हो जाएंगे, बट क्वेश्चन वन जो है मुझे करवाना है। इसमें दो तीन पॉइंट्स हैं बहुत अच्छे अच्छे, उसकी वजह से। बट आई टोल्ड यू कृतिका, कृतिका जी अगर आप मेरी बात ध्यान से सुन रहे हैं, सस्पेंस अकाउंट का बैलेंस, बैलेंस कैरेट डाउन में भी जा सकता है, सस्पेंस अकाउंट का बैलेंस ट्रायल बैलेंस में, डिफरेंस इन ट्रायल बैलेंस में भी जा सकता है, सस्पेंस अकाउंट का बैलेंस कैपिटल अकाउंट में भी जा सकता है। अल्टीमेटली क्या होता है, सस्पेंस अकाउंट एक ऐसा अकाउंट है जिसका हमें यह नहीं पता कि वो नॉमिनल है, रियल है कि पर्सनल है, याद रखना, ठीक है। सो ये बात दिमाग में रखना, क्वेश्चन पढ़ लेना, अगर उसने क्वेश्चन में कुछ लिखा हुआ है कि सस्पेंस अकाउंट के बैलेंस को यहां ट्रांसफर करो तो ठीक है, अगर नहीं लिखा हुआ तो सस्पेंस अकाउंट के बैलेंस को आप बाय बैलेंस कैरेट डाउन या ब्रॉड डाउन भी कर सकते हो, या आप सस्पेंस अकाउंट के बैलेंस को डिफरेंस इन ट्रायल बैलेंस के नाम से भी डाल सकते हो, या आप सस्पेंस अकाउंट के बैलेंस को कैपिटल अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हो। सो आई होप अंश एंड कृतिका, अंश का भी क्वेश्चन यही है, ठीक है बेटा आप ऐसा कर सकते हैं अंश। सो बच्चा अंश एंड कृतिका एक बार आप पहले स्पेसिफाई कर दें कि आपको सारी कहानी क्लियर है, ठीक है, थैंक यू। अच्छा बच्चा मैं आप लोगों को ना बेसिकली इसकी रेक्टिफिकेशन एंट्रीज कराने में इंटरेस्टेड हूं पहले वाले की, क्योंकि यह आपको परेशान कर सकती है जो उसकी रेक्टिफिकेशन एंट्रीज हैं, बाकी कुछ खास नहीं है। क्वेश्चन टू एंड थ्री इजी है, इससे ज़्यादा अच्छे लेवल के क्वेश्चन मैंने आपको क्लासेस में कराए हुए हैं, ठीक है, तो आईसीएआई की बुक से भी कहीं ज़्यादा अच्छे लेवल के क्वेश्चन मैंने आप लोगों को क्लासेस में कराए हुए हैं, ये तो बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन हैं। सो याद रखिएगा ये क्वेश्चन वन हमने करा हुआ है क्लास में, बच्चों को याद है कि नहीं है इसलिए मैं एक बार दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, बिकॉज इट्स अ रिविजन क्लास। एंड मोर ओवर माई डियर फ्रेंड्स, याद रखिएगा कि क्वेश्चन टू एंड थ्री आपने खुद करना है, क्वेश्चन टू एंड थ्री बहुत ईजी है, वो आपसे हो जाएगा, क्वेश्चन वन जो है वो मैं आपको करा रहा हूं। चलिए चेक करते, बोलते हैं ट्रायल बैलेंस ऑफ डब्ल्यू एन एच फेल टू एग्री एंड देयर वाज अ डिफरेंस ऑफ 20570 जो सस्पेंस अकाउंट का था, चलो ठीक है वो हम डाल देंगे। आई एम ओनली इंटरेस्टेड इन टीचिंग यू रेक्टिफिकेशन एंट्रीज ऑफ दिस क्वेश्चन। जैसे आपको लिखता है Purchase return day book had been correctly entered and totaled as 6160 but had not been posted to ledger. इसका मतलब सिंपल सी बात करें तो परचेज रिटर्न की एंट्री करना हम भूल गए, ठीक है, वो यही कहना चाहता है, तो उसकी टोटलिंग हो गई, सब कुछ हो गया, तो परचेज रिटर्न की एंट्री आप करना भूल गए हो, तो परचेज रिटर्न का क्रेडिट बैलेंस होता है जो कि आपने नहीं करा हुआ वो आप कर दो, और सस्पेंस को आपको डेबिट करना था जो कि आपने नहीं करा वो आप कर दीजिए, बैलेंस आ गया 6160, दैट इज सस्पेंस टू परचेज रिटर्न। ये लीजिए बच्चा एंट्री आ गई, सस्पेंस टू परचेज रिटर्न, डिस्काउंट रिसीव 1320 का आपने डेबिट कर दिया डिस्काउंट अलाउड में, ये भी सिंपल एंट्री है। सो डिस्काउंट रिसीव्ड को आपको क्रेडिट करना होता है, आपने उसको डिस्काउंट अलाउड के साथ उसको डेबिट कर दिया। अब रेक्टिफिकेशन कैसे करेंगे, डिस्काउंट रिसीव 1320 से क्रेडिट करना था नहीं करा अब कर देंगे, जो डिस्काउंट अलाउड आपने गलती से डेबिट कर दिया उसे कैंसिल करने के लिए क्रेडिट करो, सामने आ जाएगा सस्पेंस अकाउंट, सस्पेंस कितना 2640 रुपए, सस्पेंस कितना आ जाएगा बेटा 2640, ओके। सेल अकाउंट हैज बीन अंडर एडेड बाय 10,000, सेल अकाउंट को आपने कम लिखा है, सेल को मतलब सिंपल सी बात करें तो अंडरकास्ट करा हुआ है,
तो आपको एंट्री पास करनी है सस्पेंस टू सेल्स, आपने सेल्स को अंडरकास्ट करा हुआ है 10,000 से, सो आप सेल्स को लाइक वहां पर ठीक कर दो, एंट्री हो गई सस्पेंस टू सेल्स 10,000। ओके, एक क्रेडिट सेल था 1470 का, हैड बीन डेबिटेड टू अ कस्टमर अकाउंट एज 1740, आप इसमें नोटिस करिए, एक क्रेडिट सेल था मतलब आपने एंट्री करनी थी कस्टमर टू सेल्स, अमाउंट वाज 1470। आपने क्या करा मेरे बच्चा, आपने वहां पर कस्टमर अकाउंट में 1740 डाल दिया, तो गलती कस्टमर अकाउंट में है, कस्टमर अकाउंट को 1740 डाल दिया आपने, मिस्टेक इज इन कस्टमर अकाउंट। सो अब यहां पर आपको क्या करना है, कस्टमर को जो आपने बिना वजह डेबिट करा हुआ है एक्स्ट्रा, आप कस्टमर अकाउंट को क्रेडिट कर दोगे। कस्टमर अकाउंट हमारा यहां पर डिफरेंस आ गया 270 से, और सामने आ जाएगा सस्पेंस, बिकॉज आपने कस्टमर को बिना वजह फालतू में डेबिट करा हुआ है, तो कस्टमर को कैंसिल करके उसको क्रेडिट कर दीजिए। ओके, फिफ्थ एंट्री, अब सुनिए जिसके लिए मैं आपको क्वेश्चन करा रहा हूं, सिर्फ दो तीन एंट्रीज हैं जो इसमें आपको परेशान कर सकती हैं बच्चा, जिसकी वजह से ये क्वेश्चन आपको करा रहा हूं। फिफ्थ एंट्री देखिएगा, इट्स एन इंपॉर्टेंट वन, आपको बोलता है अ व्हीकल बॉट ओरिजिनली 7,000 फोर ईयर्स अगो, डेप्रिशिएटेड 1200, हैड बीन सोल्ड फॉर 1500 इन द बिगिनिंग ऑफ द ईयर, बट नो एंट्रीज अदर देन इन द बैंक अकाउंट हैड बीन पास थ्रू बुक्स। पहले इस एंट्री को समझो, कहता है व्हीकल आपने सेल कर दिया, ठीक है, जिसको आपने 7,000 का खरीदा था 4 साल पहले, आज उसकी वैल्यू डेप्रिशिएट कर करके, डेप्रिशिएटेड टू मतलब क्या, डेप्रिशिएट कर करके उसकी वैल्यू 1200 हो गई है, मतलब वैल्यू कम कर करके। सो बेसिकली अगर हम बात करें तो व्हीकल जो है आज की डेट में हमारे पास हो गया है 1200 का, जो आप बेच रहे हो, आप उसे कितने का बेच रहे हो, आप उसे 1500 का बेच रहे हो, बट होल्ड ऑन 1500 का बेच रहे हो, बट अभी तक आपने बैंक अकाउंट वाली एंट्रीज पास कर ली, बाकी कोई एंट्री पास नहीं करी। अगर आपने बैंक अकाउंट वाली एंट्रीज पास कर ली और आपने बाकी एंट्रीज पास नहीं करी, इसका मतलब होता है कि आपने बैंक को डेबिट करना था, आपने कर दिया हुआ है, ठीक है, तो बाकी एंट्रीज पास नहीं करी, तो नॉर्मल एंट्री होती है 1200 के व्हीकल को अगर 1500 का बेचा तो 300 का प्रॉफिट होता है, तो जो पीएल में जाना चाहिए। अब मैं बैंक की एंट्रीज कर चुका हूं, मतलब मैं ये एंट्री नहीं करी मैंने, राइट, लॉजिकली यही है ना, बैंक की एंट्रीज मैं कर चुका हूं, मेरे को नीचे वाली एंट्रीज मेरी रह गई हैं, तो मैं इसको रेक्टिफाई कैसे करूंगा, मैं यहां पर टू व्हीकल्स लिखूंगा 1200 रुपए का दोस्त, यहां पर लिखूंगा टू पीएल 300, ऊपर आएगा सस्पेंस क्योंकि बैंक की एंट्री हो चुकी हुई है, नीचे की एंट्री नहीं हुई। सो ये फंडा याद रखिएगा, बहुत सारे बच्चे डेप्रिशिएटेड टू नहीं पढ़ते, बच्चे क्या करते हैं 1200 की डेप्रिसिएशन लगा लेते, तो वर्ड याद रख लेना डेप्रिशिएटेड टू, आई एम रिपीटिंग इट वंस अगेन, द वर्ड इज डेप्रिशिएटेड टू माय डियर फ्रेंड्स, द वर्ड इज डेप्रिशिएटेड टू, याद रखना इस चीज को, इसको मत भूलना, ये गलती मत कर बैठना वरना आपको प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। एक तो ये एंट्री थी जो आपको प्रॉब्लम दे सकती थी। नेक्स्ट सिक्स्थ, एक 560 के टेलीफोन चार्जेस आपने ओमिट करे हैं, सिंपल एंट्री है, आउटस्टैंडिंग टेलीफोन चार्जेस की एंट्री होती है कि टेलीफोन चार्जेस टू आउटस्टैंडिंग टेलीफोन चार्जेस, इसकी एंट्री आपने ओमिट करी है तो इसकी एंट्री आप पास कर दो। सिंपल सा फंडा, ये एंट्री आपने ओमिट करी है तो ये एंट्री पास कर दो, बात खत्म। ओके, इसके बाद ये वाली एंट्री सुनिए, दिस इज वन ऑफ द मेन एंट्रीज। अब देखिए, एक बैड डेट 1560 रुपए का, इसको बुक्स में राइट ऑफ नहीं करा, प्रोविजन
बोलता आपको मेंटेन करना था 10% ऑफ ट्रेड रिसीवेबल्स, ट्रायल बैलेंस में डेटर्स हैं 23390 के, एक ओल्ड प्रोविजन पड़ी हुई है 2320 की। पहले ये सारी कहानी समझो, ठीक है, पहले ये कहानी समझो ये है क्या। अगर आप देखोगे बेटा, समझ लेना, इसी क्वेश्चन की वजह से आपको सारा सम करा रहा हूं। डेटर्स 23390 के हैं, बट ठहरो, ये ना सारा क्वेश्चन ना इंटरलिंक्ड होता है, मेजॉरिटी बच्चा यहां पर मार खाता है। अगर आप देखोगे ऊपर फोर्थ एंट्री में हमारे 270 से कस्टमर अकाउंट को क्रेडिट करा, ये सारा क्वेश्चन याद रखना इंटरलिंक होता है, क्योंकि ट्रायल बैलेंस में अगर मुझे डेटर्स दिए हुए 23390 के, तो आज करेक्ट बैलेंस ऑफ डेटर्स है वो 270 से मेरे डेटर्स कम हो गए, मेरे 270 से डेटर्स कम हो गए। सो मेरे जो करेक्ट डेटर्स हैं वो 23390 नहीं है, वो है मेरे पास 23120। इसमें से जो बैड डेब्ट्स हैं, जो बैड डेब्ट्स हैं वो है 1560 के। सो व्हाट इज माय करेक्ट बैलेंस ऑफ डेटर्स, दैट इज 21560। नाउ होल्ड ऑन, उसने बोला है प्रोविजन बनानी है। क्या बोला भाई उसने? उसने बोला है दोस्त प्रोविजन बनानी है। अब प्रोविजन कैसे बनानी है पहले बात समझिएगा, हम लोगों के ये बैड डेब्ट्स हुए हैं, प्रोविजन बनानी है इसके ऊपर 10%। सो वो बनती है 2156, एग्रीड। अब अगर आप बच्चे याद करें, ये है न्यू प्रोविजन 2156, व्हाट इज ओल्ड प्रोविजन ऑलरेडी गिवन इन द बुक्स, व्हाट इज ओल्ड प्रोविजन ऑलरेडी गिवन इन द बुक्स इज 2320। होल्ड ऑन, 2320। सो व्हाट इज अ फंडा, न्यू प्रोविजन 2156 प्लस 1560 के बैड डिप्स, ठीक है, प्लस 1560 के बैड डिप्स अगर आप चेक करते हो, ठीक है। सो अगर हम यहां पे चेक करते हैं मेरे भाई, सो 2156 प्लस 1560 के बैड डिप्स 3716 का मेरे पास ये बनता है, क्योंकि वहां पर अगर आप बच्चे चेक करेंगे, एक छोटी सी बात दिमाग में रखिएगा कि हमारे पास यहां पर जो प्रोविजन हम बना रहे हैं वो कैसे बन रही है, 1560 के बैड डेब्ट से डन। अब बच्चे इस चीज को समझें, वी नॉर्मली कंपेयर ओल्ड प्रोविजन विद न्यू प्रोविजन, ठीक है, वी नॉर्मली कंपेयर ओल्ड प्रोविजन विद न्यू प्रोविजन। Now, what do we have to do? हमें करना क्या है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है दोस्त। अगर आप देखते हो कि मेरे पास जो ओल्ड प्रोविजन है और न्यू प्रोविजन है उसका हम लोग आपस में कंपैरिजन करते हैं। अगर बच्चे याद करें, हम छोटी क्लासेस में एक छोटा सा फॉर्मूला सीखते हैं, वो क्या, बैड डेब्ट्स प्लस न्यू प्रोविजन माइनस ओल्ड प्रोविजन, और हम इसी का नेट बैलेंस पीएल में शो करते हैं। तो मैं यही आपको सिखा रहा हूं। अब देखो मेरे पास बैड डेब्ट्स कितने हैं, बैड डेब्ट्स है 1560 के, मैंने न्यू प्रोविजन कितने की बनाई, 2156 की, ओल्ड प्रोविजन कितने की थी, 2320 की। सो अगर आप देखोगे 1560 प्लस 2156 माइनस 2320, दैट्स माय ओल्ड प्रोविजन, तो मेरे पास नेट बैलेंस आता है 1396। तो ये मेरा पीएल में जाना चाहिए। अब गड़बड़ क्या है, जब बच्चा आईसीआई का मॉड्यूल देखता है तो उसने वहां पर एक मिसप्रिंट, एक मिस्टेक करी होती है, उसने वो मिस्टेक करी होती है, बच्चा उसी मिस्टेक के ऊपर, वहां मिसप्रिंट एक छोटा सा, तो बच्चा उसी मिस्टेक के ऊपर अपना काम करना शुरू कर देता है। क्योंकि हमारे बीच में ऐसे बहुत सारे महान बच्चे हैं जो गलत आंसर को सही तरीके से निकाल लेते हैं, मतलब आंसर गलत होता है, मिसप्रिंट होता है, बट वो मिसप्रिंट के अंदर भी सही तरीका ढूंढ लेते हैं। ऐसी काबिलियत बच्चा सीए स्टूडेंट्स के अंदर होती है। कहते हैं ना बेटा बैलेंस शीट मिलानी है, जैसे मर्जी मिलाओ, बैलेंस शीट मिलनी चाहिए अपनी, चाहे वो तरीका सही हो या गलत हो।
तो जो सही तरीका है वो ये है कि जो तुम्हारे बैड डेब्ट्स हैं उसमें तुमने न्यू प्रोविजन प्लस करी, ओल्ड जो तुम्हारी ऑलरेडी थी लिखा हुआ है 2320 की उसको लेस करा, तुम्हारे नेट बैलेंस आया ये, तो तुम्हारी एंट्री होनी चाहिए पीएल टू प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स 1396। ये बात याद रखिएगा, दिस इज द करेक्शन। क्यों, आईसीआई के मॉड्यूल में भी बच्चा मिसप्रिंट हो सकता है और वहां पर है तो उस चीज से घबराना नहीं। हाँ, आप ज्यादा से ज्यादा इस केस में क्या कर सकते हो, एक एंट्री और पास कर सकते हो बैड डेब्ट्स की, दैट इज बैड डेब्ट टू डेटर्स। तो जो मेरे दोस्त भाई बहन जबरदस्ती बैलेंस शीट मिलाने वाले दोस्त है ना, उनके लिए खासकर ये बैड डेब्ट टू डेटर्स की तुम एक एंट्री और पास कर सकते हो यहां पर, क्योंकि वहां पर एक्चुअली में बैड डेब्ट टू डेटर्स हैं। सो खासकर ये पॉइंट मैं उन बच्चों के लिए बता रहा हूं जिसको कहते हैं बैलेंस शीट को मिलाना, वो बैलेंस शीट का लायबिलिटी एसेट ऐसे मिलाते हैं जैसे वो अपने प्रेमी को मिला रहे हैं। कहते हैं दोस्त लायबिलिटी हमारा प्रेमी है, एसेट भी हमारा प्रेमी है, दो प्रेमियों का मिलन लायबिलिटी एसेट, उन्होंने मिलाना ही मिलाना चाहे जो मर्जी हो, ठीक है। सो बच्चा याद रखिएगा, तो इस तरीके से हरकतें नहीं करनी, ये हरकतें बिल्कुल मत करिएगा। ओके, सो बच्चा इसको आई होप सबने नोट कर लिया होगा, ये करेक्शन सारे बच्चे कर लेना, ये एक गलती थी जिसकी वजह से आप परेशान होते, बट अगर आप बच्चे याद करेंगे तो मैंने क्लास में ये चीज़ कराई हुई है। ओके, फिर बाकी सब सिंपल है। टूल्स आपने बाय करे 1200 रुपए के, उसको आपने परचेज में डेबिट कर दिया, ये एंट्री सिंपल है याद रखना। तो बच्चा अगर आप बात कर रहे हो टूल्स की, तो टूल्स आपका एसेट होता है तो टूल्स को डेबिट करना चाहिए, आपने उसको परचेज में डाल दिया तो ठीक करने के लिए परचेज को क्रेडिट कर देंगे, ठीक है जी। ओके, फिर प्रोप्राइटर ने विड्रॉ करा पर्सनल यूज के लिए गुड्स, उसकी एंट्री नहीं करी। बच्चों को पता है मेरे भाई, अगर पर्सनल यूज के लिए गुड्स हमने ड्रॉ करे तो एंट्री होनी चाहिए ड्रॉइंग्स टू परचेजेस, एंट्री होनी चाहिए ड्रॉइंग्स टू परचेजेस। अगर मैंने नहीं करी तो कर दूंगा, कर दो भाई। आगोश, टेलीफोन चार्जेस वाली एंट्री, मेरे भाई आपको मैं चीज बताता हूं, टेलीफोन चार्जेस वाली एंट्री जो है ना दोस्त, उसको पीएल से मत करो, क्योंकि आपको बोला वो आपने एंट्री ओमिट करी हुई है। जब आप कोई ओमिशन करते हो तो पहले आप नॉर्मल एंट्री पास करते हो, पीएल की एंट्री तो बाद में आती बच्चा, तो पहले नॉर्मल एंट्री पास करोगे तो उसको पीएल में ट्रांसफर करोगे ना। तो मेरे भाई याद रखिएगा, जब तुम कुछ ओमिशन करोगे तो पहले तुम उस ओमिटेड एंट्री को पास करोगे। तो आगोश जी आपकी बात का जवाब यह है कि नहीं, आप सीधा पीएल से नहीं करेंगे, ठीक है मेरे भाई। आई होप माय डियर फ्रेंड आपको यह बात समझ में आ गई होगी। और बच्चा प्रोप्राइटर हैज विड्रॉन फॉर पर्सनल यूज गुड्स 1960, तो ये सारे बच्चे समझ जाएंगे कि 1960 के गुड्स मतलब ड्रॉइंग्स टू परचेजेस। अब देखो यहां पर जब ये क्वेश्चन एग्जाम में आया, उन्होंने साफ लिखा पास रेक्टिफिकेशन एंट्रीज विदाउट नरेशन, लो जी ठीक है। और एक बात सुनिए, इसके नीचे आपने उसका प्रॉफिट पे भी इफेक्ट बताना है, और आपको लिख दिया बिफोर करेक्शन। बिफोर करेक्शन क्या था, बिफोर रेक्टिफिकेशन। अगर बच्चे याद करें तो बिफोर करेक्शन, बिफोर करेक्शन क्या था मेरे भाई, बिफोर रेक्टिफिकेशन। तो यहां पर उसने पहले से आपको बोल दिया कि वो आपसे बिफोर रेक्टिफिकेशन पूछ रहा है, ठीक है। तो बच्चा ये समझ लीजिएगा, आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लेना, कई बार लिखा होगा नरेशन पास ही मत करो, कई बार लिखा होगा दोस्त नरेशन पास ही मत करो। और नीचे आपको स्पेसिफाई कर रहा है बिफोर करेक्शन, राइट। ओके, यस, फिर आपको दोनों एंट्री करनी पड़ेगी अगर आप पीएल की एंट्री करोगे तो। ओके, सो गाइस एक क्वेश्चन टू, एक क्वेश्चन थ्री, ये जरूर ट्राई करना। आर्ची आपको याद होगा बच्चा, रेक्टिफिकेशन का मैंने एक्स्ट्रा असाइनमेंट भेजा था, उसके अंदर ये क्वेश्चन है।
अगर आप याद करोगे माय डियर फ्रेंड्स, याद रखना रेक्टिफिकेशन का एक एक्स्ट्रा असाइनमेंट भी भेजा था बच्चों को प्रैक्टिस करने के लिए, उसके अंदर सेम पॉइंट था। सो बच्चे याद रखेंगे सेकंड और थर्ड ये क्वेश्चन जरूर कर लीजिएगा, इजी है। अब अच्छी तरह से सुन लेना बच्चा, सेकंड थर्ड करने के बाद हमारी जो नेक्स्ट अकाउंट्स की रिवीजन क्लास है, नेक्स्ट अकाउंट्स रिवीजन क्लास विल बी ऑन 10th अक्टूबर एट 6 PM। डोंट फॉरगेट, अपने स्केड्यूल को नोट कर लो। बाद में बच्चे बेचारे थोड़ा परेशान होंगे कि सर हमारी नेक्स्ट क्लास कब है, ठीक है। सो बच्चे बेटा इसको नोट कर लें, नेक्स्ट अकाउंट्स रिवीजन क्लास 10th अक्टूबर। आई एम स्टार्टिंग विद द चैप्टर बिल्स ऑफ एक्सचेंज स्टार्ट टू फिनिश। इसमें बच्चों को याद होगा एक डिस्काउंटिंग फैक्टर का पॉइंट था, मैं उसी पे फोकस करके आपको रिवाइज कराऊंगा क्योंकि एग्जाम में ज्यादातर वही आता होता है, ठीक है। 10th अक्टूबर, सर कल हमारी रिवीजन क्लास है, नहीं 8th अक्टूबर दैट इज टुमोरो, नो क्लास, नो रिवीजन क्लास आई मीन टू से। 9th अक्टूबर 6 PM इन द इवनिंग वी हैव अ मैथ्स टेस्ट डिस्कशन क्लास, वी हैव अ मैथ्स टेस्ट डिस्कशन क्लास। सो बच्चे बेटा ये सारे स्केड्यूल्स को नोट कर लेना, मैं इसका कोई सेपरेट मैसेज नहीं करने वाला, ठीक है। सो गाइज याद रखिएगा 8th अक्टूबर नो क्लास, 9th अक्टूबर 6 PM मैथ्स टेस्ट डिस्कशन क्लास, नेक्स्ट रिवीजन क्लास अकाउंट्स की 10th अक्टूबर 6 PM बिल्स ऑफ एक्सचेंज। ओके, सो आई होप बच्चा एवरीबडी इज क्लियर विद रेक्टिफिकेशन। सबको रेक्टिफिकेशन का मेन फंडा याद आ गया होगा, मेन तीन बातें याद रखना, सिंपल रेक्टिफिकेशन यूजिंग सस्पेंस अकाउंट, प्रॉफिट्स पे इफेक्ट और PL एडजस्टमेंट अकाउंट, ठीक है। तो ये स्केड्यूल नोट कर लीजिए, ये स्केड्यूल हमारे पास रहेगा जो हमने फॉलो करना है, ठीक है। चलिए गाइज थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू एंड सी यू ऑल ऑन 9th अक्टूबर मैथ्स टेस्ट एंड डिस्कशन क्लास। बाय बाय, गॉड ब्लेस यू बच्चा।